अस्सलाम वालेकुम दोस्तों भाई, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। भाई आप देख सकते हैं आपका भाई इस वक्त खड़ा मौजूद है कामरान सामान कैटल फार्म पर। भाई आप लोगों ने पुराना व्लॉग इसका देखा होगा कि माल तो बहुत कम था इनके पास, ज़्यादा कम नहीं था अच्छा था माल। लेकिन अभी मैं आया हूँ 10-15 दिन बाद तो माल अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारा, ये पट्टी पूरी भरी हुई, ये भरी हुई है, वो पीछे उन्होंने वो पीछे की तरफ का भी खोल दिया है। आप लोग को आवाज़ें तो आ रही होंगी। और माशाल्लाह एक हैवी जाइंट ऑस्ट्रेलियन बुल भी इनके पास खड़ा हुआ है। सही है, चैनल पर नए हो तो लाइक ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो लाजमी एंड तक देखिएगा, क्योंकि आप लोग को घर पे बैठे बैठे शौक कराते हैं दोस्तों। सही है, मैं किसी मंडी की या और जगह की वीडियो बहुत कम ही बनाता हूँ, और ज़्यादा तो बनाते ही नहीं हूँ। गुजर भी रहा होता हूँ ना वहाँ से, दिल नहीं चाहता बनाने का, यार पैसे पूछूँ, ये करूँ वो करूँ। भाई ये अपना कैटेगरी में नहीं आता। हम चाहते थे शौक कराएं आपको, घर में बैठे बैठे जानवर दिखाएं। सही है, ताकि आप लोग खुद भी दिल हो तो विज़िट करें। अगर जानवर को पसंद आए तो परचेजिंग के हवाले से भी खुद आकर कैटल फार्म पर आप लोग विज़िट करें। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। और एक और बात कहूँगा भाई, चैनल पर लाइक कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कमेंट भी करिएगा और वीडियो लाजमी एंड तक देखिएगा। ठीक है दोस्तों, तो शुरू करते हैं। पहले पीछे वाली पट्टी तो नज़र आ रही होगी, यहाँ से शुरू करते हैं, फिर वहाँ से आते हुए ये पीछे वाली पट्टी कवर करूँगा। चलिए भाई दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह गहनी बछियाँ खड़ी हुई हैं और बहुत ही कलर वाला माल आ गया है। पीछे वो अंदर भी देख सकते हैं, उन्होंने वो जगह भी पूरी खोल दी है, वहाँ पर भी जाऊँगा। पहले ये सब कवर करूँगा आप लोग को दिखाने के लिए। भाई ये देखें माशाल्लाह, भाई माशाल्लाह। सही है, यहाँ चलते हैं, ये दिखाते हैं माशाल्लाह। दोस्तों भाई चैनल पर नए हो तो लाइक ज़रूर कर लिएगा। माशाल्लाह हैवी जाइंट ब्यूटीज़ बछड़ी कलेक्शन है, ये सारा बछड़े का। वो पीछे देख रहे हैं, ये नया पुराने व्लॉग में नहीं था। सही है, ये आया है, इसको भी पूरा कवर करूँगा, दिखाऊँगा आप लोगों को। सही है, यहाँ पर भी बंदी में कुछ बछियाँ हैं माशाल्लाह से। भाई अच्छा कलेक्शन और ज़्यादा कलेक्शन आ गया है। भाई लत्ती वत्ती नहीं मार देना, हुए लड़ो नहीं। चले भाई माशाल्लाह माशाल्लाह। भाई दोस्तों चैनल पर नए हो तो लाइक ज़रूर कर लिएगा। कामरान सामान कैटल फार्म पे आपका भाई मौजूद है, आप लोग को घर बैठे बैठे शौक कराने के लिए। ओए ये चीज़ भी भाई नई आई है दोस्तों, ये चीज़ भी अभी वहाँ जाके इसको भी कवर करता हूँ। सही है, और एक वो ऑस्ट्रेलियन खड़ा हुआ है, उसको भी वहाँ जाके कवर करता हूँ। ये दो एंट्री इनके न्यू एंट्री हुई हैं, और भी फिलहाल मेरे नज़रों के सामने आते रहेंगे, तो वही मैं आपको बताता चलूँगा कि भाई कौन सी नई एंट्री इनके पास हुई है। ये देख सकते हैं माशाल्लाह। भाई ये टोटल बछिया कलेक्शन है इनका, ये देखिए माशाल्लाह। और ये एक इनका बच्चा खुला हुआ है फ़िलहाल माशाल्लाह। भाई ज़बरदस्त। अब उस तरफ चलता हूँ, मैं आप लोग को उस तरफ का दिखाता हूँ। ये दो पट्टी कवर हो गई हैं। तो ये वो अंदर से वो वाला कलेक्शन जो बड़ा हैवी जाइंट का कलेक्शन है, जो मेन खोर पे इनके बंधा हुआ है। ये देखें भाई माशाल्लाह, बहुत हैवी भाई, बहुत हैवी ब्यूटी में। और ये देखें भाई बबलू माशाल्लाह। यहाँ से निकलना इम्पॉसिबल लग रहा, थोड़ा बबलू को हिलाता हूँ। चल भाई बबलू जगह दे दे। हाँ शाबाश। नहीं भाई जगह तो दे नहीं रहा ये बबलू को मैं जाने के लिए। सही है, तो मुझे लगता है ख़ुद ही मुझे निकलना पड़ेगा। थोड़ा वीडियो स्टॉप करता हूँ फिर निकलता हूँ मैं। चलें भाई, बबलू ने जगह दे दी है, लेकिन बबलू फिर घेर के खड़ा होगा माशाल्लाह। बड़ा इतना पूरी ये खोर घेरी हुई, मुझे डर भी लग रहा है, इसने किक मार दी ना तो मेरा काम ख़राब हो जाएगा। मैं सोच रहा हूँ मैं ऊपर चढ़ के यहाँ निकल जाऊँ। अब आ गया भाई, मैं ऊपर चढ़ के निकल गया हूँ माशाल्लाह। ये देख सकते हैं भाई हैवी ब्यूटी कामरान सामान कैटल फार्म की नाम ही काफ़ी है। ये कैटल ना जमील मेमन में मशहूर कैटल फार्म में से एक फार्म है कामरान सामान कैटल फार्म। ये माशाल्लाह ये देखें भाई बहुत ही हैवी ब्यूटी। और भाई इनका एक खीरा बच्चा दिखाता हूँ, वो खीरा बच्चा बहुत ही आउट क्लास है, वो भी न्यू एंट्री हुई है। आ गया मेरे जहन में वो बच्चा भी, मैंने पूछा है भी उन लोगों से ना। चले ये देखे भाई माशाल्लाह माशाल्लाह, ओए माशाल्लाह। भाई बहुत ही हैवी ब्यूटी है माशाल्लाह से। भाई ये देखें आप लोग कामरान सामान कैटल फार्म की। ये तो आप लोगों ने देखा होगा, इसकी मैंने शॉर्ट भी बनाया हुआ था पुराने उसमें, इसका भी बनाया हुआ था। सही है, चलिए भाई अब इनकी तरफ आ जाते हैं। ये देखें एक बछिया, बहुत ही प्यारी बछिया है भाई। सही है, ये देख सकते हैं दोनों माशाल्लाह। ये भाई इस बच्चे के बारे में बता रहा था ना, ये बच्चा जो है ना न्यू एंट्री है, ये खीरा है अभी। सही है, ये बता रहे हैं कि खीरा बच्चा है, न्यू एंट्री है, नेक्स्ट ईयर पे जाएगा, इस ईयर के लिए नहीं है ये वाला भी ब्लैक वाला भाई जो खड़ा हुआ है ये फ्रंट पर। सही है, ये देख सकते हैं माशाल्लाह। ये इनकी अंदर जो साइड में जो इस बीच सेंटर में जो बंदी हुई ना, ये टोटल बच्ची हैं इनकी। यहाँ से जो ये इधर इस तरफ भी सीधे हाथ पे भी, ओ सीधे हाथ पे भी, और ये लेफ़्ट साइड से भी, टोटल इनकी बच्चियाँ हैं भाई। सही है, ये देख सकते हैं माशाल्लाह। ये ब्लैक वाले सारे इन्होंने एक साथ ही बांध दिए, ज़बरदस्त भाई। देख सकते हैं भाई, वो बस एक इन्होंने अबलग ले लिया है साइड में कोने में, बाकी टोटल ब्लैक ही बांधे हैं इन्होंने। 1 2 3 4 5
माशाल्लाह भाई, बहुत ही आउट क्लास ब्यूटी कलेक्शन कामरान सामान कैटल फार्म की। चलते भाई सेंटर वाली जगह पर, वो भी आप लोग को दिखाता हूँ। दोस्तों चैनल पर नए हो तो लाइक ज़रूर कर लिएगा। और वो नहलाई धुलाई भी चल रही है जानवर की, वहाँ पर चमकाया जा रहा है क्योंकि आज दोस्तों गर्मी है। मैं नोट किया है दिन में आज गर्मी ठीक ठाक है, इस चक्कर में लोग नहला भी रहे हैं और फुल सफाई सुथराई में लगे हुए जानवर की भाई। VIP भाई देख सकते हैं आप लोग भाई। चले भाई ये सेंटर में चलते हैं अब इनके। ये देखें माशाल्लाह, ये बछिया यही फ्रंट पे ही बछिया बंधी हुई है भाई। ये देखें भाई माशाल्लाह, ये देखें भाई, इसका कलर तो आउट क्लास है, बल्कि इधर ही बांधा भाई, घूम के उधर चला गया था ब्लैक वालों में। ये देखें माशाल्लाह, छोटे फेस में कितना प्यारा बछड़ा है भाई, फुल वाइट फेस चेक करें भाई इसका, माशाल्लाह भाई माशाल्लाह। ये देखें भाई, ये इनकी बछियाँ, यहाँ पर भी बछियाँ ही बंदी बछियाओं कलेक्शन, बहुत ही प्यारा कलेक्शन है भाई। कामरान सामान कैटल फार्म का मशहूर फार्म है, कोई ऐसा नहीं है कि नया फार्म खुला हो भाई। मैं बहुत टाइम से, समझ लेंगे मैं अपने बचपन से देखता हुआ आ रहा हूँ कामरान सामान कैटल फार्म को भाई। ये भाई खुली हुई है ये अली इनकी, ये देख से माशाल्लाह भाई, तो मारना नहीं तुम। ये देखिए माशाल्लाह, यहाँ से बछड़े आ गए, ये अब लग तक बछियाँ थी, अब ये बछड़े इनके शुरू हो गए। ये देखें यार कितना प्यारा बछड़ा है माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह ज़बरदस्त भाई, फुल आउट क्लास माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखें भाई इनका एक बछड़ा एक और ज़बरदस्त फुल हटो बच्चों। ये सारा नया कलेक्शन दिखा रहा हूँ और आ जाते हैं भाई इस बछिया पर। ये न्यू कलेक्शन है इनका कामरान सामान कैटल फार्म का। ये पिछले व्लॉग में नहीं था मेरे, तकरीबन 10-15 दिन पहले मैं आया था, उसमें नहीं थी माशाल्लाह ये बछिया। अब आइए न्यू एंट्री भाई, वो खड़त देख रहे हैं बछिया की, VIP भाई, VIP खड़त में बछिया खड़ी हुई है कामरान सामान कैटल फार्म पे। माशाल्लाह भाई माशाल्लाह, बहुत आउट क्लास बछड़ी है भाई, ज़बरदस्त। ये देख सकते हैं भाई। अब आगे चलते हैं, ये देखिए बच्चे छोटे छोटे हैं, बछड़े की खड़त देख रहे हैं माशा, कनकरेज में ही है। ये भी बड़ा होगा तो उसके सिंग भी इसके साथ साथ बड़े होते चलेंगे। चलें भाई हम चलते हैं हम ऑस्ट्रेलियन पर, वो जो नया आया हो भाई, ओ भाई मारने थोड़ी आन तुझसे, नहीं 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 भाई, ये तो फुल अल्टर हुआ है। ये देखें भाई माशाल्लाह माशाल्लाह, ये एक नया हैवी जॉइंट तो फ्रेम में भी नहीं आ रहा है, इसको सही से लेना पड़ेगा। हाँ भाई माशाल्लाह, बहुत हैवी ब्यूटी है ये भी न्यू एंट्री इनके पास कामरान सामान कैटल फार्म की। तो पूरा खोर ही हिला दिया मुझे मारने के चक्कर में, शुक्र है लेकर नहीं बढ़ाई अपने पास, ना टक्कर वक्कर चिपका ही देता है ये मुझे भाई माशाल्लाह भाई। ओए आवाज़ भी निकाल रहा है भाई, आवाज़ भी कर रहा है माशाल्लाह भाई, बहुत ही। अबे तो मेरी भारत में कुछ कह थोड़ी रहा हूँ। ये देखिए भाई माशाल्लाह भाई, बहुत ही प्यारा कलेक्शन है। इसको देखें बछिया माशाल्लाह भाई, कलर चेक कर रहे हैं इस बछिया का, VIP है, फुल हटो बच्चों कलर है। और ये देखें भाई इसको, इसका फेस भी देख लें आप लोग। अभी न्यू एंट्री है, थोड़ा गंदा शंदा हुआ है, नहलाया धुलाया नहीं है, जब नहाएगा धोएगा तब बड़ा VIP बनेगा। ये इनकी बच्चियाँ हैं, सही है। वहाँ पांडा बना हुआ है, पांडे को भी सोच रहा हूँ दिखाई दूँ आप लोगों को। ये देखें भाई, ये भी न्यू एंट्री पांडा लग रहा है इनका, ओए ज़बरदस्त भाई, फुल हटो बच्चों भाई, मुझे बोलने दे यार भाई, ज़बरदस्त फुल हटो बच्चों पार्ट है ये कामरान सामान कैटल फार्म पर। भाई तू बोल ले, आजा व्लॉग में तू बोल ले, ऐसा कर तू बोल ले, मैं खामोश हो जाता हूँ। ये देखें भाई माशाल्लाह माशाल्लाह, अलग ही ब्यूटी है भाई कामरान सामान कैटल फार्म की भाई, ज़बरदस्त यार ज़बरदस्त, बहुत ही जिसे कहते हैं ना करण चीज़ है ये, भला जिसे कहते हैं ना, बहुत ही प्यारी चीज़ है भाई कामरान सामान कैटल फार्म पर भाई माशाल्लाह भाई। इसका एक शॉर्ट भी बनाऊंगा मैं, फ़िलहाल पहले जानवर, अरे व्लॉग, ये भी माशाल्लाह एक न्यू एंट्री इनके बीच में खड़ा हुआ है, सही है, सेंटर में। व्लॉग ख़राब कर रहे हैं मेरा। चलिए बहरहाल चलते हैं, आगे चलते हैं और आप लोग को उस तरफ वाला कवर करता हूँ, फिर आप लोगों के लिए ना वो चीज़ वो जगह दिखाता हूँ वाला। चलें भाई आ जाएँ। ये देखिए भाई यहाँ भी कुछ खड़े, मैं इससे पहले पार हो जाऊँ कभी, ये फिर मेरे पर ये आ जाए। चल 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 चल, ये देखें फिर आया। चलो भाई माशाल्लाह भाई, देखना पड़ता है भाई, जानवर का कोई भरोसा नहीं होता, एकदम ही टिका विका के मार दे। इसने तो पूरा खड्डा कर दिया है, खड्डा करके आराम से फिक्स होके बैठता होगा ये माशाल्लाह। हैवी ब्यूटीज़ कामरान सामान कैटल फार्म पर भाई माशाल्लाह। ये भी नया एंट्री है भाई, क्या कहते हैं, सिब्बी भी न्यू एंट्री है भाई इनके पास। थोड़ा मैं सिब्बी को कवर कर लूँ, हाँ माशाल्लाह सिब्बी भी भाई न्यू एंट्री आई है कामरान सामान कैटल फार्म पर। दोस्तों आप लोग विज़िट करें और अपने कुर्बानी का जानवर बुक करें भाई कामरान सामान कैटल फार्म।
माशाल्लाह हैवी ब्यूटीज़ VIP भाई कलेक्शन। ये देख सकते हैं भाई ब्लैक की, माशाल्लाह माशाल्लाह भाई माशाल्लाह VIP। ये देखें भाई ये बचिया है, ये भी न्यू एंट्री में लग रही है। सही है दोस्तों, ये देखें यहाँ का कलेक्शन देखें। हाँ ये लिया है भाई, खोल के लिया है इसको। अरे भाई क्या हाल है भाई दोस्त, खैरियत से? शुक्र है मालिक का। ये देखो भाई ये लेके जा रहे हैं खोल कर इसे। देखो भाई माशा बाहर आ जाओ। होए माशाल्लाह ये आ गया ब्लैक वाला इनका। ये देखो भाई ज़बरदस्त भाई। ये भी हैवी ब्यूटीज़, ये भी न्यू एंट्री लग रहा है। कबूतर भी इसका दाना खा रहे हैं। ये भी ये देखें भाई माशाल्लाह भाई ये हैवी ब्यूटीज़। ये भी एक ऑस्ट्रेलियन न्यू एंट्री है भाई इनके फार्म पर। ज़बरदस्त भाई माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी चीज़ है और हैवी वेट में है भाई माशाल्लाह। कोई जानवर खोल के ना लाओ भाई पीछे से भी मेरे। माशाल्लाह भाई ये भी न्यू एंट्री में है इनके पास ना, कामरान सामान कैटल फार्म पर भाई माशाल्लाह। ज़बरदस्त भाई ऑस्ट्रेलियन। ओए होए बहुत बड़ा भाई, 7-7.5 फीट का लग रहा है ये तो। माशाल्लाह भाई माशाल्लाह। ये देखें भाई यहाँ पर भी दिखा दूँगी, फिर मैं वीडियो स्टॉप करूँगा दोस्तों और फिर इनके शॉर्ट वगैरह कवर कर लूँगा। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ही हैवी ब्यूटी में है भाई ये वाला बछड़ा। ये देख सकते हो। और ये देखें भाई ये कलर तो भाई फेमस है, कराची वाला इस कलर को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद करता है। ये कलर जो होता है ना ब्लैक टाइप में, ब्राउन शेड और ब्लैक में आ रहा होता है, बहुत ही भाई सॉलिड माशाल्लाह भाई। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है, यही वीडियो स्टॉप करता हूँ। चैनल पर नए हो तो लाइक ज़रूर कर लीजिएगा, वीडियो लाजमी एंड तक देखिएगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक मेरे भाई को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।